नमस्ते विद्यार्थियों, बाल भारती में दूसरी इकाई घटक 2 मधुर ऋतु इस कविता का अध्ययन की। इस कविता के कवि हैं आनंद विश्वास जी। जन्म जुलाई 1949, शिकोहाबाद, उत्तर प्रदेश। रचनाएं मिटने वाली रात नहीं, पकड़े देवम, गर्मा गर्म थपेड़ू की चिड़िया फुर। परिचय: आनंद विश्वास जी अंधविश्वास और मुश्किलों के बोझ से दबे जीवन के प्रति विद्रोही स्वर रखने वाले कवि है। प्रस्तुत कविता में कवि ने वसंत ऋतु में पृथ्वी पर होने वाले विविध परिवर्तनों का सजीव शब्दों में वर्णन किया है। पद्य पाठ परिचय: प्रस्तुत पद्य पाठ में कवि आनंद विश्वास ने वसंत ऋतु में पृथ्वी पर होने वाले परिवर्तनों का बड़ा सटीक तथा सजीव चित्रण किया है। वसंत ऋतु के आगमन पर धरती धानी रंग की चुनरपन सज जाती है। पेड़ों में कोपलें लग जाती हैं, चारों फूल ही फूल दिखाई देते हैं। सारा वातावरण विविध रंगों और खुशबुओं से भर उठता है। कोयल कूकने लगती है, आम के पेड़ मंजरियों से लद जाते हैं। खेत में सरसों झूमे, सरसर बहे बयार, मस्त पवन के संग संग आया, मधुरी तू का त्योहार। धानी रंग से रंगी धरा, परिधान वसंती ओढ़ी, हर्षित मन ले लजवंती, मुस्कान वसंती छोड़ी। चारों वसंतियाँ बा हर्षित हिया हमार, मस्त पवन के संग संग आया, मधुरी तू का त्योहार। कवि का कहना है कि खेतों में सरसों की फसल लहलहा रही है, सरसर करती हवा बह रही है तथा इसी सरसर बहती हवा के साथ वसंत का भी आगमन हो गया है। वसंत के आगमन से धरती धानी रंग से रंग उठी है। उसने वसंत ऋतु में बसंती रंग का परिधान ओढ़ रखा है। शर्मीली धरती की मुस्कान का रंग भी बसंती हो गया है। तो वसंत की आभा देखकर कवि का मन हर्षित है। सुनी सुनी पतझड़ को भी आज बसंती प्यार मिला, प्यासे प्यासे से नयनों को जीवन का आधार मिला। मस्त गगन है, मस्त पवन है का अंबर, मस्त पवन के संग संग आया,
मधुरे तू का त्योहार। कवि कहते हैं पतझड़ के कारण जिन पेड़ों की पत्तियां गिर गई थी उन पेड़ों की डालों पर पोपले आ गई है। पतझड़ के कारण बाढ़ तथा सूनेपन का दृश्य दिखाई दे रहा था, वह अब हरे भरे पत्तों तथा विविध रंग के फूलों से भरा है। पतझड़ पर भी वसंत का प्रभाव स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। कवि के अनुसार चारों ओर मस्ती ही मस्ती है। ऐसा लगे बसंती रंग से धरा की हल्दी आज चढ़ी हो, ऋतुराज बहाने आ पहुँचा, जाने की जल्दी आज पड़ी हो। और कोकिला कुक कुक कर गाए मंचल ज्योनार, संग आया मधुरे तू का त्योहार। प्राकृतिक परिवर्तनों को देखकर कवि कल्पना करता है मानो धरती पर हल्दी का रंग अब ही चढ़ा है। धरती से ब्याह करने वसंत ऋतु का आगमन हो चुका है। धरती भी दुल्हन की तरह सजकर ससुराल जाने की जल्दी में है। कोयल कूक कूक करती ज्योनार की गा रही है। पीली चूनर ओढ़ धरा कर 16 श्रृंगार चली, चूनर ओढ़ धरा अब कर 16 श्रृंगार चली। गाँव गाँव में गोरी नाचे, बाग बाग में कली कली, या फिर नाचे वर कृष्ण मुरार। मस्त पवन के संग संग आया मधुरे तू का त्योहार। मस्त पवन के संग संग आया मधुरे तू का त्योहार। कवि कहते हैं खेतों में सरसों के पीले फूलों को देखकर ऐसा लगता है कि धरती 16 श्रृंगार कर तथा पीली चुनर ओढ़कर अपने ससुराल के लिए चल पड़ी। धरती की विदाई के अवसर पर प्रत्येक गांव की महिलाएं नाच रही हैं तथा बगीचों में कलियां भी प्रसन्न होकर नृत्य मग्न है। भगवान श्री कृष्ण भी शेष पर सवार होकर इस अवसर पर नृत्य कर रहे हैं। धन्यवाद। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर।